या आशिकुल मुस्तफा अबशिर बिनैलिल मुना, या आशिकुल मुस्तफा अबशिर बिनैलिल मुना, कद रक्का सुसफा सफा असफा वताब वफदुल हना, صفا وطاب وافد الحنان نور جمال بدا من وجه شمس الهدى نور جمال بدا من وجه شمس الهدى من وجه شمس الهدى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تمام تعریف اللہ کے لیے ہے اس کی تعریف کرتے ہیں اور اس سے مدد اور معافی طلب کرتے ہیں ہم پناہ مانگتے ہیں اللہ عزوجل کی خود کی برائیوں سے اور تمام برے کاموں سے جسے بھی اللہ کی ہدایت ملے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا اور جسے اللہ نے گمراہ کیا اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا ہم گواہی دیتے ہیں کہ عبادت کا اختیار صرف اللہ ہے اور کوئی اس کا شریک نہیں اور گواہی دیتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندے اور رسول ہیں اور اللہ اپنی سلامتی بھیجے اپنے آخری نبی پر ان کے اہل و عیال پر ان کے صحابہ پر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جو بھی حق میں آپ لوگوں کے سامنے پیش کروں اللہ تعالیٰ کی طرف سے اور اگر مجھ سے کوئی غلطی یا کوتاہی ہو جائے تو میری طرف سے اور شیطان کی طرف سے سورۃ التوبہ چل رہا تھا 10 جز ہم نے کمپلیٹ کر لیا الحمدللہ تو یہاں پر 11ویں جز میں بھی سورۃ التوبہ کی کنٹینیوشن ہے اس میں بیسیکلی جنگ تبوک کے بارے میں چل رہا تھا جب جنگ تبوک اٹ واز ویری بڑی آزمائش فرام اللہ سبحانہ تعالیٰ کیونکہ مقابلہ رومیوں کے ساتھ تھا جو اس ٹائم پر سپر پاورز تھے اینڈ بہت لمبا سفر جو ہے کرنا تھا جس میں گرمی بھی بہت تھی اور فصلوں کے کٹنے کا جو ہے ٹائم تھا تو بہت بڑی آزمائش مسلمانوں کے اوپر آ گئی تھی اور اس وقت جنگ میں پارٹیسپیٹ کرنا سب کے لیے فرض عین بن گیا تھا یعنی جنگ میں پارٹیسپیٹ کرنا اٹ واز ناٹ کمپلسری فار ایوری بڈی بٹ اٹ از ناٹ کمپلسری فار ایوری بڈی بٹ ایٹ دیٹ ٹائم بیکاز آف دا سچویشن اٹ واز کمپلسری ٹو پارٹیسپیٹ ان دا جنگ فار ایوری بڈی لیکن منافقین جو تھے وہ لوگ کیا کر رہے تھے پارٹیسپیٹ نہیں کرنا چاہتے تھے کیونکہ وہ اتنی گرمی میں اتنا لمبا سفر اتنی تکلیف اٹھا کر نہیں جانا چاہتے تھے تو وہ لوگ کیا کیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آئے اور اپنے جو ہے ایکسکیوزز پیش کرنے لگے تو ان کا جو ہے ذکر ہے منافقین کے بارے میں بہت کچھ جو ہے وہاں پر بتایا گیا پچھلے پارٹ میں بھی ہم نے دیکھا کہ کس طرح جو ہے منافقین آتے اور ایکسکیوزز پیش کرتے تو اللہ تعالیٰ ان کی جو ہے جو حرکتیں ہیں اور ان کی جو باتیں ہیں ان کو کھول رہے ہیں اور ان کے لیے کیا عذاب ہے اور کیا جہنم کی آگ ہے وہ سب جو ہے اس میں بتا رہے ہیں تو اب اسی کا کنٹینیوشن ہے وہ عذر بیان کریں گے یعنی منافقین جو ہے وہ ریزنز اور ایکسکیوزز بیان کریں گے آپ کی طرف جب لوٹو گے تم ان کی طرف یعنی جب واپس جائیں گے تبھی بھی کیا کریں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پلیز کرنے کے لیے کیونکہ جنگ تبوک سے تو جیت کر گئے تھے نا تو آپ کی طرف لوٹیں گے اور بہانے بنائیں گے اور کیا کہتے ہیں اپنے ایکسکیوزز پیش کریں گے آپ کو پلیز کرنے کی کوشش کریں گے تو ان کی طرف کہہ دیجئے نہ تم عذر کرو ہرگز نہ ہم یقین کریں گے تم پر تحقیق بتا دیا ہم کو اللہ تعالیٰ نے تمہارے حالات میں سے اور ان قریب دیکھے گا اللہ تعالیٰ عمل تمہارا اور اس کا رسول پھر تم لوٹائے جاؤ گے طرف جاننے والے غیب کے اور حاضر کے اللہ تعالیٰ کے پھر وہ بتائے گا تم کو ساتھ اس کے جو تھے تم عمل کرتے ان قریب وہ قسمیں کھائیں گے اللہ کی تمہارے لیے جب لوٹیں گے تم ان کی طرف تاکہ تم اعراض برتو ان سے تو اعراض برتو کیونکہ وہ گندگی ہے اور ٹھکانہ ان کا جہنم ہے بدلہ ہے بوجہ اس کے جو تھے وہ کمائی کرتے وہ قسمیں کھائیں گے تمہارے لیے تاکہ تم راضی ہو جاؤ ان سے پھر اگر تم راضی ہو جاؤ گے ان سے تو بے شک اللہ تعالیٰ نہیں راضی ہوگا فاسق قوم سے یعنی وہ اللہ تعالیٰ آپ یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ منافقین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پلیز کرنے کی ضرور کوشش کریں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے راضی بھی ہو جائیں گے لیکن اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہونے والا نہیں ہے بددعا اور اب زیادہ سخت ہے کفر میں اور نفاق میں اور زیادہ قریب ہے کہ نہ وہ جانے حدود جو نازل کیا اللہ تعالیٰ نے بددعا عرب یعنی جو مدینہ میں نہیں رہتے تھے مدینہ کے آس پاس میں رہتے تھے وہ اور بھی زیادہ جو ہے منافقت میں سخت ہے اور پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں جو حدود کو توڑنے والے ہیں جو نازل کیا اللہ نے اور اس کے رسول پر یعنی قرآن کے خلاف مخالفت کرنے والے ہیں علم رکھنے والا ہے حکمت یعنی اللہ تعالیٰ
और अल्लाह ताला इल्म रखने वाला है, हिकमत वाला है, और बदुओं में से समझता है जो वो खर्च करता है जुर्माना और इंतज़ार करता है तुम्हारे बारे में गर्दिश का। यानी कुछ लोग बदुओं में से ऐसे भी हैं जो जो है जब अल्लाह के राह में माल खर्च करना करने की बात आती है तो उसको जुर्माना समझता है, यानी वो खुशी खुशी नहीं करता है। जैसे फ़ाइन जो है इंसान कभी भी खुशी से नहीं पे करता, कैसे मजबूरी में करता है, तो मजबूरी में अल्लाह की राह में माल खर्च करता है और तुम्हारे बारे में गर्दिश का यानी नौज़ बिल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ हो या मामला ख़त्म हो इस तरह का इंतज़ार करता है उन पर। मुसीबत गर्दिश है बुरी, यानी उनके ऊपर ही एक्चुअली मुसीबत है, क्योंकि जिस तरह वो समझते हैं और अल्लाह ताला सुनने वाला है जानने वाला है। और बद्दू अरबों में से जो ईमान रखता है अल्लाह ताला पर और दिन आखिरत पर और बना लेता है जो वो खर्च करता है गुरबत का जरिया नज़दीक अल्लाह के और दुआओं का जरिया रसूल की, खबरदार बेशक वो गुरबत का जरिया है उनके लिए, अनकरीब दाखिल करेगा उनको अल्लाह ताला अपनी रहमत में, बेशक अल्लाह ताला गफूर रहीम है। यानी जो अच्छे दिल से अल्लाह की राह में माल खर्च करता है उनके बारे में। और आगे जाने वाले पहले मुहाजरीन में से और अंसार में से और वो लोग जिन्होंने पैरवी की उनके साथ एहसान के राजी हो गया अल्लाह ताला, तो अल्लाह ताला किससे राजी हुए यहाँ पे बता रहे हैं, अंसार और मुहाजिर जो और फिर उनके साथ एहसान करने वाले अल्लाह ताला उनसे राजी हो गए, और वो राजी हो गए उससे, मैं वो भी अल्लाह से राजी है अल्लाह भी उनसे राजी है। और उसने तैयार किया उनके लिए बागात जो बहती है उनके नीचे से नहरें, हमेशा रहने वाले हैं उनमें हमेशा हमेशा। ये है कामयाबी बड़ी, दुनिया की ये छोटी मोटी कामयाबी असल कामयाबी नहीं है, लेकिन ये कामयाबी बड़ी कामयाबी है। क्या? जन्नत में दाखिल होना। और उनमें से जो तुम्हारे आसपास है बदुओं में से मुनाफिक है और रहने वाले वालों में से मदीने के अड़ गए मुनाफिकत पर, नहीं तुम जानते उनको, हम जानते हैं उनको, यानी अल्लाह ताला सबकी पोल यहाँ पर खोल रहे हैं, करीब हम अजाब देंगे उनको दो बार, फिर वो फेरे जाएंगे, यानी दुनिया में भी आखिरत में भी अजाब देंगे, फिर वो फेरे जाएंगे तरफ अजाब के बड़े। और कुछ दूसरे लोग जिन्होंने एतराफ़ किया अपने गुनाहों का, उन्होंने मिला जुला कर किए अमाल नेक और कुछ दूसरे बुरे, उम्मीद है कि अल्लाह ताला मेहरबान हो उन पर, यानी कुछ लोग नेक अमल भी किए और बुरे अमल भी किए तो उम्मीद है कि अल्लाह ताला मेहरबान हो उन पर, बेशक अल्लाह ताला गफूर रहीम है, ले लो उनके मालों में से सदका। मैं अब जो जो है मुनाफ़त दिखाए, फिर तौबा किए, फिर दे वॉन्टेड टू स्पेंड इन अल्लाह राह, तो अल्लाह ताला कह रहे ले लो उनके मालों में से सदका, तुम पाक करो उनको और तस्किया करो उनको, यानी कॉल देम टूवर्ड्स गुड, साथ इसके यानी सदक़े के, और दुआ रहमत करो उन पर, बेशक तुम्हारी दुआ सुकून का जरिया है। यानी पहले तो जो है मुनाफिकीन के लिए इस्तग़फ़ार भी करने से मना किया गया था, उनकी बख्शिश मांगने से भी मना किया गया था, लेकिन दोज़ हू रिपेंट अल्लाह ताला कह रहे हैं कि उनके लिए बख्शिश मांगो, आपकी दुआ उनके लिए सुकून का जरिया है उनके लिए, और अल्लाह ताला सुनने वाला है जानने वाला। क्या नहीं उन्होंने जाना? बेशक अल्लाह ताला वही कबूल करता है तौबा को। मैंने तौबा कबूल करने वाला कौन है? अल्लाह ताला। यानी अल्लाह ताला जो मालिक कायनात है, और अल्लाह ताला कितनी बड़ी हस्ती है, हम देखे अल्लाह ताला को कहाँ कहाँ हम महसूस कर सकते हैं, कहाँ कहाँ हम अल्लाह ताला की बड़ाई जान सकते हैं, सब देखे। इतनी बड़ी कायनात बनाने वाला अल्लाह ताला, वो हमारी तौबा कबूल करता है। यानी अल्लाह सुबहाना ताला ऑल्सो वॉन्ट्स अस टू बिकम सक्सेसफुल इन आखरा, जैसे अभी हम देखें कि जन्नत में जाना वही असल कामयाबी है, तो अल्लाह ताला तौबा कबूल करता है अल्हम्दुलिल्लाह। तो जितनी भी हम गलतियां करें, जितना भी कुछ करें, वी हैव टू जो है तौबा करते जाना है, करते जाना है, करते जाना है। बिकॉज आदम अलैहिस्सलाम ने तौबा की तो अल्हम्दुलिल्लाह बनी आदम आज तक भी अल्लाह ताला की रहमत में है। इब्लीस ने तौबा नहीं की तो फिर वो क्या हो गया? मर्दूदों में से हो गया। तो अल्लाह ताला कबूल करता है तौबा को अपने बंदों को और लेता है सदकात, और बेशक अल्लाह ताला वो तौबा कबूल करने वाला मेहरबान है। कह दीजिए अमल करो, पस अनकरीब देखेगा अल्लाह ताला अमल तुम्हारा और उसका रसूल और मोमिन, और अनकरीब तुम पलटाए जाओगे तरफ जानने वाले गैब के और हाजिर के, फिर वो बताएगा तुमको साथ उसके जो थे तुम अमल करते। यानी दुनिया में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मोमिन देखेंगे, और आखिरत में अल्लाह ताला देखेंगे। और कुछ दूसरे ढील दिए गए हैं फैसले के लिए, अल्लाह के ख्वाह वो अजाब दे उनको और ख्वाह मेहरबान हो जाए उन पर, अल्लाह ताला इल्म वाला है हिकमत वाला है। ये जो है एक वाकया है जंग तबुक से लेकर ही मुरा बिन रबी, काब बिन मलिक और हिलाल बिन उमैया, ये तीन सहाबा कराम मुखलिस मोमिन थे, यानी वो मुनाफिकीन नहीं थे, लेकिन वो लोग क्या किए, थोड़ी सी कोताही किए कि हम लोग जो है फास्ट फास्ट जाकर जो है मिल जाएंगे, और कोताही की वजह से वो क्या हुए, फिर डिले डिले हुआ और जंग तबुक में वो पार्टिसिपेट नहीं किए। तो अब हुआ ये कि अल्लाह, क्योंकि वो मुखलिस मोमिन थे, उनका टेस्ट भी जो है थोड़ा स्ट्रिक्ट था, मुनाफिकीन को तो जो है छोड़ दिया गया, उनको बता दिया कि जहन्नुम में जाएंगे, लेकिन इनके लिए क्या था, वो थे मुखलिस मोमिन, जाना भी चाहते थे, लेकिन थोड़ी सी कोताही करे मैं फास्ट फास्ट जाके जो है हम पहुंच जाएंगे करके वो पहुंचे नहीं। तो अब अल्लाह ताला कह रहे हैं ढील दिए गए फैसले के लिए, अल्लाह के ख्वाह वो अजाब दे उनको और ख्वाह मेहरबान हो उन पर, और अल्लाह ताला इल्म वाला हिकमत वाला है। और वो लोग जिन्होंने बना ली एक मस्जिद, और अच्छा अब ये तीन जो सहाबा कराम थे, तो वो हुआ ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है उनसे बात नहीं किए, जैसे दूसरे जो मुनाफिकीन थे उनसे तो बात किए और उनको जो है खामोश हो गए, लेकिन इनसे इनको जो है बिल्कुल बॉयकॉट कर दिया, और मुसलमान भी जो है पूरे उनको बॉयकॉट कर दिए कि दे वर नाराज़ उनसे,
तो बॉयकॉट कर दिया और इनका मामला अल्लाह के ऊपर छोड़ दिया। और वो लोग जिन्होंने बना ली एक मस्जिद सताने के लिए, दर्द पहुंचाने के लिए। और एक और चीज़ जो है, यहाँ तो 106 का एक अलग चीज़ है, 107 आयत में मुनाफिकीन क्या करें, मस्जिद दरार नाम की एक मस्जिद बनाए ताकि वो मस्जिद में ये लोग क्या करें, अपनी एक मीटिंग्स बनाए, प्लॉटिंग्स करें, अपने असलहे रखे जो मुसलमानों के खिलाफ काम करें। तो यहाँ पर वो, तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है वही के जरिए ये मस्जिद के बारे में बताया गया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंगे तबुक से वापस यानी सफ़र से आने से पहले कुछ सहाबा किराम को भेजे वहाँ पर, और भेज के वो मस्जिद को डिमोलिश करवाने लगवाए। और वो लोग जिन्होंने बना ली एक मस्जिद दरार पहुँचाने के लिए यानी सताने के लिए, और कुफ्र के लिए, और जुदाई डालने के लिए दरमियान ईमान वालों के और पनाहगाह यानी उस शख्स के लिए जिसने जंग की अल्लाह ताला और उसके रसूल से इससे पहले, और अलबत्ता वो ज़रूर कस्में खाएंगे, नहीं इरादा किया था हमने यानी एक्चुअली वो कंस्ट्रक्ट तो असलम जाने से पहले ही कर दिए थे सफ़र पे, लेकिन वापस आने के बाद रिक्वेस्ट भी किया कि असलम को वहाँ पे बुला के नमाज़ पढ़े, लेकिन एक्चुअली प्लानिंग एंड प्लॉटिंग के लिए बनाए वो लोग थे वो मस्जिद। वो ज़रूर कस्में खाएंगे, नहीं इरादा किया था हमने मगर भलाई का, यानी हम तो भलाई के इरादे से मस्जिद कंस्ट्रक्ट के ये बताएंगे, और अल्लाह ताला गवाही देता है बेशक वो अलबत्ता झूठे हैं। ना तुम खड़े हो ना उसमें कभी भी, यानी असलम से अल्लाह ताला कह रहे हैं कि हरगिज़ वो मस्जिद दरार में नमाज नहीं पढ़ाना, अलबत्ता एक मस्जिद जिसकी बुनियाद रखी गई तकवा पर, यानी ये मस्जिद खुबा जो है उसके करीब बनाई गई थी, तो मस्जिद खुबा उसकी बुनियाद तकवा पर रखी गई थी पहले दिन से ज़्यादा हकदार है कि तुम खड़े हो उसमें। उसमें कुछ लोग हैं जो पसंद, उसमें कुछ लोग हैं जो पसंद करते हैं वो पाक रहे, और अल्लाह ताला मोहब्बत करता है पाक रहने वालों को। मस्जिद खुबा के करीब के जो लोग थे वो लोग पानी से तहारत हासिल करने वाले थे, तो उनकी पाकी की भी जो है यहाँ पे गवाही दी जा रही है कि वो पाक रहने वालों में से थे। क्या भला जिसने बुनियाद रखी अपनी इमारत की तकवा पर अल्लाह की तरफ से और रजामंदी पर बेहतर है, या जिसने बुनियाद रखी अपनी इमारत की एक खाई के किनारे पर, यानी जो मस्जिद खुबा है उसकी बुनियाद जो है तकवा पर रखी गई, और ये जो मस्जिद दरार है उसकी जो है बुनियाद एक खाई के किनारे, यानी देवर जस्ट गोइंग टू जहन्नुम में गिरने वाले लोग हैं, गिरने वाली फिर ले गिरी उसको जहन्नुम की आग में, और अल्लाह ताला नहीं हिदायत देता जालिम कौम को। हमेशा रहेगी उनकी इमारत जो वो उन्होंने बनाई शक का सबब उनके दिलों के, मगर के टुकड़े टुकड़े हो जाए उनके दिल, अल्लाह ताला जानने वाला हिकमत वाला है। क्योंकि इनकी ये मुनाफ़त खुल गई, उसके बाद ये मुनाफ़त खुलने के बाद ये मस्जिद डिमोलिश हुई, तो आप समझ सकते हैं कि उनके दिलों का क्या हाल हुआ होगा, क्या उनकी बेइज्जती जो हुई है। तो जब तक वो मर ना जाए इसी बेइज्जती और इस चीज़ को जो है हमें उनको रहना है, यही यहाँ पे बताया, टुकड़े टुकड़े हो गए उनके दिल, अल्लाह जाने वाले हिकमत। बेशक अल्लाह ताला ने सौदा किया मोमिनों से उनके नफ्स और उनके माल। ये बहुत प्यारी आयत है। देखिए अल्लाह ताला हमको इतनी नेमतें दी, अल्लाह ताला की बड़ाई देख लिए हम, अल्लाह ताला क्या है देख लिए हम, अल्लाह ताला से कनेक्टिविटी देख लिए हम। तो अल्लाह ताला ने यानी अब ये हमारी रियलिटी है। हमारी रियलिटी क्या है? बेशक अल्लाह ताला ने खरीद लिया, यानी अल्लाह ताला खरीद लेना यानी जब हमारे लिए माल बहुत प्यारा होता है, लेकिन कोई चीज़ अगर हमको लेनी होती है तो क्या प्यारा सा माल देकर हम चीज़ लेते हैं। तो अब अल्लाह ताला ने क्या किया, हमारे खरीद लिया मोमिनों से उनके नफ्स, यानी हमारा अपना नफ्स हम अल्लाह ताला को दे दिए, और उनके माल हमारा माल भी अल्लाह ताला को दे दिए, बावजह उसके के बेशक उनके लिए जन्नत है। यानी इफ़ यू वॉन्ट जन्ना, योर नफ्स इज़ नॉट योर नफ्स, योर माल इज़ नॉट योर माल। तुमको अपने नफ्स से वही करना है जो अल्लाह ताला चाहता है, तुमको अपना माल वहीं खर्च करना है जैसे अल्लाह ताला चाहता है, इफ़ यू वांट जन्नत। तो ये बहुत ब्यूटीफुल पीस ऑफ आयत है। देखिए अगर जन्नत चाहिए तो अपना माल अपना नफ्स अल्लाह ताला को दे देना है, हमारे नफ्स की कोई वो नहीं है, हमारा माल कोई नहीं है, इफ़ यू वॉन्ट जन्नत। तो अब ये मोमिन जो अपना नफ्स और अपना माल अल्लाह ताला को दे देते हैं, वो जंग करते हैं अल्लाह के रास्ते में, फिर वो मारते हैं और मारे जाते हैं। वादा है उसके जिम्मे सच्चा तौरात में और इंजील में और कुरान में, और कौन ज़्यादा वफा करने वाला है अपने अहद को अल्लाह से। यानी ये वादा अल्लाह का जो है जन्नत का और माल और नफ्स के बदले जन्नत का, ये अल्लाह ताला तौरात में भी किए, इंजील में भी किए, कुरान में भी किए, और अल्लाह ताला से कोई वादा ज़्यादा निभाने वाला कोई हो सकता है? कोई नहीं हो सकता है। इंसान तो क्या है, वादा करता है दूसरी तरफ तोड़ देता है। हम खुद कितने वादे किए, कितने बार तोड़ दिए ये सोचिए, लेकिन अल्लाह ताला अपने वादे से कभी नहीं मुकर सकता। बस खुशियाँ मनाओ अपने सौदे पर। यानी अगर हम अपने माल और नफ्स अल्लाह ताला को दे दिए तो फिर इस पर ये बहुत ही फ़ायदेमंद सौदा है। जब कोई सौदे फ़ायदे का सौदा करते हैं या कोई फ़ायदे वाली चीज़ को फ़ायदे वाला कॉन्ट्रैक्ट करते हैं कभी देखिए तो कितनी खुशी होती है। तो अपना नफ्स अपना माल अल्लाह को देकर बहुत अच्छा जो है सौदा हुआ है। तो बस खुशियाँ मनाओ अपने सौदे पर, वो जो सौदा किया तुमने साथ उसके, और यही वो कामयाबी है, बहुत बड़ी तौबा करने वाला है, इबादत करने वाले। अब ये मोमिन कैसे होते हैं? तौबा करने वाले होते हैं। तो तौबा अल्लाह ताला की के कभी भी नहीं छोड़ना चाहिए। तौबा हमको इंसान बनाता है, तौबा छोड़े तो हम शैतान बन जाते हैं।
पर इबादत करने वाले, और इबादत बहुत वास्ट है, इबादत अल्लाह के बंदे बनना है। देन शुक्र करने वाले, शुक्र जो है दिल की कैफियत होती है कि हम अल्लाह ताला ने हमको इतने नेमतें दिए हैं, तो दीज आर ऑल थिंग्स विच कनेक्ट्स अस टू अल्लाह सुभान व तआला। तौबा करना है, तौबा कनेक्ट्स अस टू अल्लाह, बिकॉज अल्लाह से उम्मीद होती है कि अल्लाह ताला मेरे गुनाह माफ़ करेंगे, बिकॉज अल्लाह के सिवाय कोई और तौबा कबूल नहीं कर सकता है। तो तौबा कनेक्ट्स अस टू अल्लाह, इबादत कनेक्ट्स अस टू अल्लाह, शुक्र कनेक्ट्स अस टू अल्लाह। सियाहत करने वाले यानी इसमें रोज़ा रखने वाले भी आएंगे और दीन के खातिर जो है दीन या इल्म के खातिर ट्रैवल करने वाले भी आएंगे। तो रोज़ा ऑल्सो कनेक्ट्स टू अल्लाह सुबहान ताला। देन रुकू करने वाले और सजदा करने वाले, तो ये भी कनेक्ट्स टू अल्लाह ताला। रुकू और सजदे में हम वो भी गेट्स कनेक्टेड टू अल्लाह सुबहान ताला। सजदे में तो खासकर जो पॉइंट हमारा यानी द लोएस्ट पॉइंट वेयर वी पुट आर फीट, वेयर पुटिंग आर हेड फॉर अल्लाह सुबहान ताला, दैट इज़ सजदा। तो हुक्म देने वाले नेकी का, बिकॉज हम अकेले जो है अल्लाह ताला से कनेक्ट नहीं होना चाहते, बल्कि वी वांट एवरीबॉडी टू गेट कनेक्टेड टू अल्लाह सुभान व तआला, नेकी का हुक्म। रोकने वाले बुराई से, बिकॉज वी ओनली डू नॉट वांट टू गेट डिसकनेक्टेड, बट वी डोंट वांट अदर्स ऑल्सो टू गेट डिसकनेक्टेड फ्रॉम अल्लाह सुभान व तआला। और हिफाजत करने वाले हुदूद की, अल्लाह ताला की, और अल्लाह की हुदूद कहाँ है, कुरान में है और सुन्नत में है। और खुशखबरी दे दो मोमिनों को, नहीं है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, उन लोगों के लिए जो ईमान लाए वो बख्शिश पाएंगे, मुशरिकीन के लिए और अगरचे हो रिश्तेदार बाद उसके तो वाजे हो जाए, उनके लिए बेशक वो जहन्नुम वाले हैं। यानी अब यहाँ पर अल्लाह ताला बता रहे हैं मुशरिकीन के लिए बख्शिश नहीं मांगी जा सकती, यानी जो लोग कुफ्र की हालत में मर जाते हैं तो उनके लिए बख्शिश नहीं मांगी जा सकती है। और ना था इस्तग़फ़ार इब्राहिम अलैहिस्सलाम के अपने बाप के लिए, यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिद भी जो है मुशरिक थे और उनके लिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बख्शिश की दुआ मांगी, लेकिन पहले उन्होंने वादा किया था अपने वालिद से कि वो जो है उनके लिए बख्शिश मांगेंगे, लेकिन लेटर ऑन जब अल्लाह ताला ने उनको मना किया तो वो भी जो है उनकी बख्शिश और उनके लिए माफ़ी मांगने से रुक गए। और ना था इस्तग़फ़ार इब्राहिम अलैहिस्सलाम का अपने बाप के लिए, मगर उस वादे की वजह से उसने वादा किया उसको, उससे फिर जब जाहिर हो गया उसके लिए, यानी जब रोक दिया गया उनको, तो बेशक वो दुश्मन है अल्लाह ताला का, बेजार हो गया उससे बेशक इब्राहिम अलैहिस्सलाम अलबत्ता आहें भरने वाले और बुर्दबार थे। और नहीं है अल्लाह ताला के भटका दे किसी कौम को बाद जब उसने हिदायत दी उनको, यहाँ तक कि वो वाजे कर दे उनके लिए जिससे वो बचे, बेशक अल्लाह ताला साथ हर चीज के जानने वाला है, बेशक अल्लाह ताला उसके लिए है आसमानों की बादशाहत और जमीन की। देखिए अल्लाह ताला कौन है जिसके सामने सबमिट होना है, जिसके सामने सजदे करना है, जिसके सामने इबादत करना है, जिसके लिए अपना नफ्स और अपना माल सब कुछ दे देना है, कौन है वो? बादशाहत रखता है, उसके लिए बादशाहत है आसमानों की और ज़मीन की, वो जिंदा करता है। लुक एट अवर लाइफ, हु हैज़ गिवन अस दिस लाइफ? अल्लाह सुबहान तआला। और मौत देता है, वन डे वी हैव टू फेस मौत, हु विल गिव दैट मौत? अल्लाह सुबहान तआला देता है मौत। और नहीं तुम्हारे लिए सिवाय अल्लाह के कोई दोस्त और न कोई मददगार। सब दुनिया में है, आस पास है, जो भी है वो सब क्या है? टेम्प्ररी दोस्त है, लेकिन अल्लाह ताला ही हमारा सच्चा एंड अल्टीमेट दोस्त और अल्टीमेट मददगार है। बिकॉज अल्लाह के इज़्न के बगैर कोई दुनिया का सोर्स भी हमें मदद नहीं कर सकता, अल्लाह ताला की ही अल्टीमेट हेल्प एंड अल्टीमेट मदद है। अलबत्ता तहकीक मेहरबान हुआ अल्लाह ताला ऊपर नबी के और महाजरीन के और अंसार के जिन्होंने पैरवी की उसकी सख्ती की घड़ी में, इसके बाद जो करीब था फिर जाते या टेढ़े हो जाते दिल एक ग्रोह के उनमें से, फिर वो मेहरबान हुआ उन पर, बेशक वो साथ उनके शफ़क़त करने वाला मेहरबान है। ये जंगे तबुक में पार्टिसिपेट करने वाले सहाबा अकराम के बारे में जो है यहाँ पर, उनके ऊपर अल्लाह ताला शफ़क़त करने वाला मेहरबान है और उनकी तारीफ़ यहाँ पे की जा रही है। ऊपर तीन के वो लोग यानी वो तीन सहाबा अकराम जिनका मामला जो है वो किया गया था, पोस्टपोन किया गया था, जिनका मामला पीछे छोड़ा गया, यहाँ तक कि जब तंग हो गई उन पर ज़मीन, उनके ऊपर ज़मीन इसलिए तंग हो गई बिकॉज एवरीबडी उनको जो है बॉयकॉट कर दिए थे, तो सब लोग होने के बाद ज़मीन वसी होने के बाद दे वर नॉट एक्सेप्टेड एनीवेयर, तो इसलिए तंग हो गई उन पर ज़मीन, बावजूद उसके जो खुली थी और तंग हो गई उन पर उनके नफ्स, और उन्होंने जान लिया कि नहीं कोई पना अल्लाह से मगर उसकी तरफ, फिर वो मेहरबान हुआ उन पर और ताकि वो तौबा कबूल करें, यानी फिर अल्लाह ताला ने उनकी तौबा कबूल कर ली, बेशक अल्लाह ताला वो तौबा कबूल करने वाला है। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो डरो अल्लाह से और हो जाओ साथ सच्चे लोगों में से। तो अल्लाह ताला हम से कह रहे हैं कि किसके हो जाओ? अल्लाह ताला के हो जाओ और अल्लाह ताला से डरो, अल्लाह ताला का तख्वा इख्तियार करो और सच्चे लोगों में से। सच्चे में से सबसे बड़ी सच्चाई क्या है?
सबसे बड़ी सच्चाई ईमान की सच्चाई है, और ईमान की सदाकत, ईमान की सच्चाई जो है हमको अमल से, यानी व्हेन वी आर सेइंग मुस्लिम्स, तो मुस्लिम इज सबमिशन टू अल्लाह सुबहाना ताला, तो व्हेन वी एक्चुअली सबमिट टू अल्लाह सुबहाना ताला देन वी आर सच्चे मोमिन, एंड तब हम सच्चे लोगों में से हैं। नहीं है मदीने वालों के लिए और जो उनके आसपास थे बद्दुओं में से कि वो पीछे रह जाते रसूल से अल्लाह के, और ना वो रग़बत रखे अपने नफ्सों से उसकी जान से बेपरवाह होकर, ये बवजह उसके वो नहीं पहुंचती उनको प्यास और न थकावट और न भूख रास्ते में अल्लाह के, और वो चलते हैं चलने की जगह के गुस्सा दिलाए कुफार को, और ना लेते हैं किसी दुश्मन से कुछ लेना मगर लिखा गया है उनके लिए साथ उसके अमल कोई नेक, बेशक अल्लाह ताला नहीं जाया करता अज्र मुहसिनीन का। तो अब यहाँ पर अल्लाह ताला उन सहाबा किराम के बारे में कह रहे हैं कि जो लोग जो है तबुक के रास्ते में चले, थकावट की फिक्र नहीं करे, भूख की फिक्र नहीं करे, चलने की जगह चलते गए चलते गए चलते गए इतने पेन लेकर सब कुछ लेकर, तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अल्लाह ताला इनके जो है नेक अमल इनके लिए लिख दिए हैं और फिर नहीं जाया करता अल्लाह ताला यहाँ पर, बेशक अल्लाह ताला नहीं जाया करता मोहसिनों का अज्र, यानी अल्लाह ताला यहाँ पर कह रहे हैं कि उनको, क्योंकि वो लोग एक्स्ट्रा एफर्ट डालकर कुछ भी फिक्र नहीं किया और अल्लाह ताला के रास्ते में जंग के लिए निकले, तो अल्लाह ताला उनके अज्र को इन्यूमरेबल टाइम्स मल्टीप्लाई करके जो है देंगे, और नहीं वो खर्च करते कोई खर्च करना छोटा और ना कोई बड़ा, और नहीं वो पार करते कोई वादी मगर लिखा गया, यानी एवरीथिंग हैज बीन रिटन। अल्लाह ताला देखिए कैसी कैसी नेकी उनकी लिखी है, उनका खर्च करना छोटी सी अमल बड़ा सा अमल कोई वादी वो क्रॉस कर रहे थे, एवरीथिंग हैज बीन रिटन एज अज्र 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 सुभान अल्लाह उनके लिए, ताकि बदला दे उनको अल्लाह ताला बेहतरीन जो कुछ थे वो अमल करते और ना था। मोमिनों के लिए के निकले सारे के सारे, फिर क्यों ना निकले हर ग्रोह उनमें से एक जमात के, वो समझ बूझ पैदा करे दीन में, और ताकि वो खबरदार करे अपनी कौमों को जब वो लौटे उनकी तरफ, ताकि वो बचे, और लोगों ए लोगों जो ईमान लाए हो जंग करो उन लोगों से जो करीब है तुम्हारे कुफार में से, और चाहिए कि वो पाए तुम में सख्ती, और जान लो बेशक अल्लाह ताला साथ उसके साथ है मुत्तकी लोगों के लिए, यानी अल्लाह ताला यहाँ पे कह रहे हैं कि कुफ्र काफिर जो लोग हैं उनको अपनी सख्ती दिखाओ ताकि वो तुम्हारे ऊपर गालिब ना आए, और जब भी उतारी जाती है कोई सूरत तो उनमें से जो कहता है कौन सा तुम में से बढ़ाया उसको इसमें ईमान में, लेकिन वो लोग जो ईमान लाए तो बढ़ाया उसको उनका ईमान, यानी जब अल्लाह ताला की तरफ से वही नाजिल होती है तो ईमान बढ़ता है और वो खुशियां मनाते हैं, और लेकिन वो लोग उनके दिलों में बीमारी यानी मुनाफिकीन के लिए जब अल्लाह ताला की आयत उतारती है उसने बढ़ा दिया उनको नजासत में, और नजासत की तरफ या नजासत के साथ, और वो मर गए और वो काफिर है। क्या भला वो नहीं देखते कि बेशक वो आजमाए जाते हैं हर साल एक बार या दो बार, फिर नहीं वो तौबा करते। उन्हें अल्लाह ताला इंसान को जो है बार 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 आजमाइश में डालते हैं ताकि वो तौबा करें, और ना वो नसीहत पकड़ते। लेकिन जो लोग मुनाफिकीन हैं जो काफिर है वो लोग अपने आजमाइशों से भी नहीं नसीहत हासिल करते, और आजमाइश जो है तंगी से भी आ सकती है खुशहाली से भी आ सकती है, और जब उतारी जाती है कोई सूरत यानी यहाँ पे कुरान की वही की बारी के बारे में कहा जा रहा है, देखते हैं उनमें से बास की तरफ, क्या देखता है तुमको किसी एक नया कोई शख्स, फिर वो मुंह फेर जाते हैं, फेर दिया अल्लाह ताला ने उनके दिलों को क्योंकि वो ऐसी कौम है नहीं वो समझते। अलबत्ता तहकीक आया तुम्हारे पास एक रसूल तुम्हारे नफ्सों में से भारी गुजरता है उस पर जो दर्द पहुंचाए तुमको, हरीस है तुम्हारे बारे में मोमिनों पर, शफकत करने वाला है मेहरबान है। यानी आप असलम की क्वालिटीज़ यहाँ पे बताई जा रही है कि आप असलम क्या करते हैं, अल्लाह ताला क्या पैगाम लेकर आए, लेकिन तुम लोग क्या करते हो, तुम लोग मुँह फेर लेते हो, फिर आप असलम को बहुत तकलीफ़ होती है जब तुम जो है क्या करते हो ईमान नहीं लेकर आते हो, हिदायत नहीं लेते हो, और वो तुम्हारे लिए बहुत वेलविशर है, हरीस है कि तुम ईमान लेकर आओ, तुम जन्नत की तरफ चलो, शफकत करने वाला है और मेहरबान है कौन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर अगर वो फिर जाए तो कह दीजिए काफ़ी है मुझको अल्लाह ताला, यानी अब वो लोग नहीं मान रहे हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है कह दीजिए काफ़ी है मुझको अल्लाह ताला, नहीं कोई इला मगर वही, उसी पर भरोसा किया मैंने और वो रब है अर्श का बड़ा। अल्लाह ताला का अर्श तो हम देखे नहीं, जो इतने बड़े अर्श का रब है वो रब हमारे लिए ये हिदायत के लिए कुरान भेजे हैं, तो कुरान को हमें कैसे पकड़ लेना है। सूरह यूनुस बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और बार बार रहम करने वाला है। अलिफ लाम रा ये हुरूफ़ मुक़त्तियात में से है, ये आयात है किताब हकीम की यानि हिकमत वाली किताब की आयात है। ये जो आयात कुरान की पढ़ी जा रही है क्या है, लोगों के लिए अजीब बात,
मैंने वाई डू यू फाइंड इट अजीब, देर इज़ नथिंग अजीब या कुछ अजीब सी चीज़ नहीं है ये. कौन सी चीज़? कुरान. वही की हमने तरफ एक शख्स के यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, उनमें से ये कि खबरदार करें लोगों को. क्यों कुरान नाजिल हुई? लोगों को खबरदार करने के लिए, और बशारत दे उन लोगों को जो ईमान लाए. यानी ये असल मकसद है कि लोगों को खबरदार करना और खुशखबरी देना जो ईमान लाए, कि बेशक उनके लिए मर्तबा है सच्चाई का, यानी जन आखिरत में रैंक्स है उनके रब के पास. कहा काफिरों ने, कहा काफिरों ने बेशक वो अलबत्त जादूगर है. खुला किसके ऊपर? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर इल्ज़ाम लगाए. बेशक तुम्हारा रब अल्लाह ताला है जिसने पैदा किया आसमानों को और ज़मीन को 6 दिनों में, फिर इरादा किया अर्श का. तदबीर करता है मामलात की नहीं सिफारिश में से, मगर उसके अज़्न के बाद ये है अल्लाह ताला रब तुम्हारा, बस इबादत करो. उसकी क्या भला नहीं तुम नसीहत हासिल करते? उसकी तरफ लौटना है तुम्हारा सबका. वादा है अल्लाह ताला का सच्चा. यानी अल्लाह ताला के अलावा पर क्या कहीं और हम लौट सकते हैं? नो वेयर. वी हैव टू रिटर्न टू ओनली अल्लाह सुबहाना ताला. रिटर्न की कोई और रास्ता, कोई और डेस्टिनेशन है ही नहीं. बेशक वो इब्तिदा करता है पैदाइश की, यानी फर्स्ट टाइम हु क्रिएटेड अस विदाउट एनी थिंग अल्लाह सुबहाना ताला, फिर दोबारा पैदा करेगा. और हु विल क्रिएट अस एंड हमको दोबारा खड़ा करेगा अपने सामने? अल्लाह ताला. यानी अब अल्लाह ताला की शान भी देखिए, विदाउट एनी थिंग अल्लाह क्रिएटेड अस. तो वेन ही क्रिएटेड अस विदाउट एनी थिंग, तो क्या अल्लाह ताला के लिए मुश्किल है कि अल्लाह ताला दोबारा हमको खड़ा करे, ताकि बदला दे उन लोगों को जो ईमान लाए और उन्होंने अमल किए अच्छे साथ इंसाफ के, और वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया उनके लिए पीना है खोलते हुए पानी में से, अज़ाब है दर्दनाक बवजह उसके थे जो वो कुफ्र करते. और अल्लाह ताला वो ज़ात है जिसने बनाया सूरज को रोशन और चाँद को चमकने वाला और मुकर्रर की उसकी. मैं फिर अल्लाह ताला की बड़ाई देखी, हु इज़ अल्लाह सुबहाना ताला. वी कैन फील अल्लाह सुबहाना ताला इन ऑल दिस. वो अल्लाह ताला वो ज़ात है जिसने बनाया सूरज को रोशन, हु क्रिएटेड द सूरज, इतनी लाइट देने वाला अल्लाह सुबहाना ताला, और चाँद को चमकने वाला, लुक एट मून, किसने बनाया इसको चमकने वाला? अल्लाह ताला ने. और मुकर्रर की उसकी मंजिलें, यानी अपने ऑर्बिट्स में जो फिर रहे हैं अपने अपने टाइम पर, हु डिड दैट, हु इज़ कंट्रोलिंग ऑल दैट? अल्लाह सुबहाना ताला. ताकि तुम जान लो गिनती सालों की. यानी अब आप ये हम कैलकुलेशन सालों का और महीनों का और दिनों का सूरज और चाँद से करते हैं, और हिसाब नहीं पैदा किया अल्लाह ताला ने इसको मगर हक के साथ. यानी दिस इज़ ट्रुथ. ये कोई इल्यूजन नहीं है जो आँखों को नज़र आ रहा है. जैसे सहरा में जो पानी मिराज नज़र आता है वो एक इल्यूजन है, बट सूरज और चाँद ये इल्यूजन्स नहीं है, ये हक के साथ, ये ट्रुथ है, ये रियल में है. तफसील से बयान करता है आयात को उस कौम के लिए जो इल्म रखते हैं, बेशक इख्तलाफ में रात और दिन की, और जो पैदा किया. अब अल्लाह ताला यहाँ पे कह रहे हैं कि रात और दिन का इख्तलाफ, जो दिन के पीछे रात, रात के पीछे दिन, इतना ब्यूटिफुली आना, हु इज़ बिहाइंड इट? अल्लाह सुबहाना ताला. और जब पैदा किया अल्लाह ताला ने आसमानों और ज़मीन में अलबत्त निशानियाँ हैं उस कौम के लिए जो बचना चाहती हो या तकवा इख्तियार करना चाहती है. अब आप देखिए ये सारी चीज़ें देख कर भी, इफ़ वी डोंट गेट कनेक्टेड टू अल्लाह सुबहाना ताला, तो हमारी आँखें बेकार है, हमारा दिल जो है अंधा है. कायनात की तरफ गौर फिक्र करने की दावत अल्लाह ताला कुरान में बार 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 कई बार कहते हैं कि कायनात की तरफ गौर फिक्र करो, कायनात की तरफ गौर फिक्र करो. क्यों? क्योंकि कायनात उस रब, उस इलाह की तरफ इशारा करती है. यह कायनात खुद गवाह है कि ये ऐसे ही विदाउट एनीथिंग वजूद में नहीं आ सकती है. जैसे बद्दू कहते कि, जो बद्दू यानी सहरा में रहने वाले जो अरब होते, वो कहते कि सहरा की रेत में कैमल ड्रॉपिंग्स और कैमल के फुटस्टेप्स से वहाँ के ऊँटों के गुजरने का उन्हें पता चलता. सिमिलरली ज़मीन के वादियाँ, पहाड़, समंदर, आसमान, कॉन्स्टलेशंस, they point towards the existence of our creator, for Rab. जब हम किताब की तरफ, एक एयरप्लेन की तरफ, एक बिल्डिंग की तरफ, या इवन अपने रिस्ट वॉच या मोबाइल की तरफ देखते हैं, तो ह्यूमन इंटेलिजेंस के बारे में पता चलता है. तो इतनी बड़ी कायनात विद सो मैनी मूविंग हेवनली बॉडीज विदाउट एनी बॉम्बार्डनेस इन तहलका, हाउ इज इट इन एग्जिस्टेंस? और हर चीज इतनी प्रिसाइजली जहां जहां होना है वहां वहां है. And everything is in harmony. जैसे सन एंड अर्थ का डिस्टेंस अगर बढ़ जाए तो गर्मी का क्या होगा, कम हो जाए तो सर्दी का क्या होगा? टिल्ट ऑफ अर्थ, स्पीड एट विच इट रोटेट्स एंड रिवॉल्व्स, अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन, एग्जिस्टेंस ऑफ एटमोसफियर, थिकनेस ऑफ अर्थ्स क्रस्ट, सब के कैलकुलेशंस हम देखेंगे. तो जब आप स्कूल या कॉलेज में पढ़ते होंगे तो वो कैलकुलेशंस को जो है प्रिसाइसली
बाय हार्ट करना इतना मुश्किल था कि डिस्टेंस ऑफ सन, डिस्टेंस ऑफ सन फ्रॉम अर्थ, डिस्टेंस ऑफ मून फ्रॉम अर्थ, डायमीटर ऑफ अर्थ, डायमीटर ऑफ मून, थिकनेस ऑफ क्रस्ट ऑफ अर्थ, इतना प्रिसाइजली अल्लाह ताला ने इसको रखा है, हम बाय हार्ट भी नहीं कर सकते. लुक एट द इलेक्ट्रिक चार्जेस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स एंड सो मेनी थिंग्स. ऑल द डिस्कवरीज ऑफ साइंसेस आर एक्चुअली इंस्पायरिंग, जॉ ड्रॉपिंग की कैसे सारी चीजें आर वर्किंग इन दिस यूनिवर्स एंड हु इज हस्ती जो इन सब के पीछे है. अल्लाह ताला, अल्लाह ताला इन सब के पीछे है बिकॉज अल्लाह एवरीथिंग इज इन एग्जिस्टेंस. तो इसको गौर व फिक्र करके हम कहाँ पहुँचते हैं, वट इज आर कंक्लूजन. बेशक वो लोग नहीं जो उम्मीद रखते हमारी मुलाकात का, यानी अल्लाह ताला से मुलाकात क़यामत के दिन, और राज़ी हो गए जिंदगी पर दुनिया की, यानी दोज़ थिंक के दुनिया की ज़िंदगी ही असल ज़िंदगी है, और मुतमइन हो गए उस पर यानी दुनिया पर. और वो लोग वो हमारी आयात से गाफिल है, यानी कुरान से. यही लोग ठिकाना उनका आग है, बवजह उसके जो वो कमाई करते यानी अमल करते. बेशक वो लोग जो ईमान लाए और उन्होंने अमल किए, अच्छे रहनुमाई करेगा उनकी उनका रब बवजह उनके ईमान के, बहती है उनके नीचे से नहरें जन्नतों में, नेमत भरी पुकार उनकी उसमें पाक है. तो यानी वहाँ पर भी अल्लाह ताला की पाकी बयान करेंगे, ए अल्लाह ताला, और दुआए खैर उनकी उसमें सलाम होगी, यानी सलामती की दुआ करेंगे, एक दूसरे पर सलाम करेंगे. और आखिरी पुकार उनकी कि कब शुक्र अल्लाह, सब शुक्र अल्लाह ताला के लिए है जो रब्बिल आलमीन है. तो जन्नतियों की एक सिफत यहाँ पे क्या है, वो लोग अल्लाह ताला का शुक्र अदा करेंगे. और अगर जल्दी दे दे अल्लाह ताला लोगों के लिए बुराई को, जल्दी मांगना, यानी जो लोग जो है अजाब को मांगते हैं, क़यामत को जो है जल्दी आने के बारे में कहते हैं, तो फिर अलबत्ता पूरी कर दी जाती यहाँ पे लोगों के लिए बुराई को, जल्द मांगना उनका भलाई को अलबत्ता पूरी कर दी जाती उनकी तरफ, उनकी मोहलत तो तुम छोड़ देते हैं उन लोगों को जो नहीं उम्मीद रखते हमारी मुलाकात की, उनकी सरकशी में वो भटकते फिरते. और जब छू जाती है इंसान को तकलीफ, पुकारता है हमको अपने करवट पर और बैठे हुए पर या खड़े हुए पर, यानी अब इंसान की यहाँ पर एक कैफियत बताई जा रही है, इंसान को जब तकलीफ होती है तो वो करवट पर बैठे हुए खड़े हुए, और फिर जब हम खोल देते हैं उसकी तकलीफ चला जाता है, गोया के नहीं पुकारा हमको, यानी फिर अल्लाह ताला से गाफिल हो जाता है. तो शुक्र की कैफियत ऐसी नहीं होती, हमद की और अल्लाह की पाकी की बयान करने की कैफियत ये नहीं होती कि तकलीफ में अल्लाह ताला की तरफ पलटे और तकलीफ हट गई तो फिर अल्लाह ताला को छोड़ दे. एक्चुअली शुक्र की कैफियत एवरी टाइम, वेदर वी गेट व्हाट वी डिज़ायर और नॉट, अल्लाह की पाकी, वेदर वी आर हैप्पी और वेदर वी आर नॉट, एवरी टाइम वी हैव टू बी कनेक्टेड टू अल्लाह सुबहान तआला. यूजुअली क्या होता है, वी गेट कनेक्टेड टू अल्लाह सुबहान तआला जब हम तकलीफ में होते, बट वी हैव टू बी कनेक्टेड टू अल्लाह सुबहान तआला एवरी टाइम एवरीवेयर. पुकार हमको तकलीफ में जो पहुँचती है उसके इसी तरह खूबसूरत बना दिए गए हद से बढ़ने वालों के लिए जो थे वो अमल करते. और अलबत्ता तहकीक हलाक किया हमने कौमों को तुमसे पहले, यानी पिछले कौमों को, कौम आद, कौम समूद, कौम शुएब, कौम लूत, इन सब को हलाक की तुमसे पहले जब उन्होंने जुल्म किया, और आए उनके पास उनके रसूल साथ खुले दलायल के, और ना थे वो कि ईमान ले आते. इसी तरह हम जाया कर देते हैं कौम को मुजरिम. फिर बनाया हमने तुमको जानशीन ज़मीन में उनके बाद ताकि हम देखें किस तरह तुम अमल करते हैं. अल्लाह ताला कह रहे कि उनके अमल को देखे, उनको ज़मीन में बसाए फिर उनके अमल देखे, तुमको ज़मीन में बसाए ताकि तुम्हारे अमल देखे. और जब पढ़ी जाती है उन पर हमारी आयात रोशन, कहते हैं वो लोग नहीं उम्मीद रखते हमारी मुलाकात की, उन्हें जो लोग क़यामत के ऊपर यकीन नहीं रखते, ले आओ कोई कुरान इसके अलावा, बदल दो इसको, या कह दीजिए नहीं है ये कि मेरे लिए, मैं बदल दूँ उसको. यानी उनको कुरान के अहकाम पसंद नहीं आते तो कहते इसके अलावा पे कोई और चीज़ लाओ या इसको बदल दो अपने नफ्स की तरफ से. तो आप से हम कह रहे हैं कि हरगिज़ मैं अपने नफ्स की तरफ से यह नहीं बदल सकता, नहीं मैं पैरवी करता, मगर जो वही किया जाता है मेरी तरफ, बेशक मैं डरता हूँ अगर मैंने नाफरमानी की अपने रब के अज़ाब से बड़े दिन की. नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं कि अगर मैं कुरान में कोई तब्दीली कर दूंगा तो अल्लाह की नाफरमानी करूंगा. कह दीजिए अगर चाहता अल्लाह ताला, ना मैं पढ़ता इसको तुम पर और ना खबर देता तुमको इसकी, फिर तहकीक रहा था मैं तुम में एक उम्र तक इससे पहले, क्या भला नहीं तुम अकल रखते. तो कौन ज्यादा जालिम है उससे जो गढ़ ले अल्लाह ताला पर झूठ या झुटलाए उसकी आयात को, बेशक वो नहीं फला पाते मुजरिम, और वो इबादत करते हैं सिवाय अल्लाह के जो नहीं नुकसान देता उनको. अल्लाह ताला के सिवाय कोई नुकसान दे सकता है? नो वन. और ना नफा देता उनको, क्या अल्लाह ताला के सिवाय कोई नफा दे सकता है? नो वन. और वो कहते हैं ये लोग हमारी सिफारशी है अल्लाह के पास, कह दीजिए, यानी ये बुतों को कहते हैं कि अल्लाह के पास सिफारशी है, कह दीजिए क्या तुम खबर देते हो अल्लाह ताला को साथ उसके जो नहीं वो जानता. मैंने अल्लाह ताला तो कहे कि उसको
उसके पास किसी सिफारशी की जरूरत नहीं है, कोई मीडिएटर की जरूरत नहीं है, तो फिर तुम अल्लाह ताला को वो बात बता रहे हो जो अल्लाह ताला खुद नहीं जानते। आसमानों में और ना जमीन में पाक है वो और बुलंद है उससे जो वो शरीक ठहराते हैं और ना थे लोग मगर उम्मत एक ही, यानी अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आप अलैहिस्सलाम तक एक ही जो है पैगाम तौहीद का भेजा। फिर उन्होंने इख्तलाफ किया और अगर ना एक बात होती जो गुजर गई तेरी रब की, यानी क़यामत का एक फिक्स टाइम है और तभी हिसाब किताब होगा, अलबत्ता फैसला कर दिया जाता उनके दरमियान उस मामले में जो थे वो इख्तलाफ रखते और वो कहते हैं क्यों नहीं उतारी गई ऊपर उस पर कोई निशानी उसके रब के तरफ से, यानी आप सल्लम के ऊपर, तो कह दीजिए बेशक गैब अल्लाह ताला के लिए है, यानी निशानियां मिरेकल्स उतारना आप सल्लम के हाथ में नहीं है लेकिन अल्लाह के हाथ में, बस इंतजार करो बेशक मैं तुम्हारे साथ इंतजार करने वालों में से हूँ। और जब चखाते हैं हम लोगों को रहमत बाद मुसीबत के जो पहुंचती है उनको, जब उनके लिए चालें होती है हमारी निशानियों में से, कह दीजिए अल्लाह ताला ज्यादा जल्दी करने वाला है चाल में, बेशक हमारे फरिश्ते लिख रहे हैं जो तुम मक्कारियां करते हो, यानी जो लोग मुसलमानों के और आप सल्लम के अगेंस्ट चालें चल रहे हैं वो एवरीथिंग इज बीन रिकॉर्डेड बाय फरिश्ते, वो अल्लाह ताला वो ज़ात है जो चलाता है तुमको खुश्की में और समंदर में। अब देखिए ट्रैवलिंग में भी अल्लाह ताला हमारे लिए सोर्सेज ऑफ ट्रैवलिंग, खुश्की में भी अल्लाह ताला हमारे लिए ऑन अर्थ ट्रैवलिंग के सोर्सेज बनाए, समंदर में भी जो है ट्रैवलिंग के लिए बड़ी बड़ी कश्तियों से हम चलते हैं, यहाँ तक कि जब होते हो तुम कश्तियों में और वो चलते हैं साथ उनके साथ हवा के, उम्दा और खुश हो जाते हैं साथ उसके, आ जाती है उनके पास हवा शदीद और आ जाती है उनके पास मौज हर तरफ से और वो समझते हैं बेशक वो घेर लिया गया, उनको पुकारता है अल्लाह ताला को खालिस करते हुए उसके, यानी जब समंदर में मुसीबत आती है और ऐसा लगता है कि हवाएं बस उसको डुबा देने वाला है तो फिर अपने शरीकों को छोड़कर सिर्फ अल्लाह ताला को पुकारता है। तो फिर खाली टाइम पर भी जो है जब इतनी बड़ी मुसीबत ना हो तब भी तो चाहिए कि सिर्फ अल्लाह ताला को पुकारे, तो खालिस करते हुए उसके लिए दीन को, अलबत्ता अगर तूने नजात दी हमको, यानी दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला अगर तूने नजात दी हमको इससे, यानी इस मुसीबत से, अलबत्ता हम जरूर हो जाएंगे शुक्रगुजारों में से। यानी इस तरह इंसान क्या करता है, एक इंसान की कैफियत यहाँ पर बताई जा रही है कि जब इंसान के ऊपर शदीद मुसीबत आती है तो वो सबको छोड़कर सिर्फ अल्लाह को पुकारता है और फिर कहता है कि अल्लाह ताला मुसीबत टल गई तो मैं शुक्रगुजारों में से हो जाऊंगा। फिर जब वो बचा लेता है उनको, यानी अल्लाह ताला उनको इस मुसीबत से बचा लेता है, जब वो बगावत करते हैं जमीन में ना हक, यानी फिर क्या करते हैं शिर्क करने लगते हैं, ए लोगों बेशक तुम्हारी बगावत तुम्हारे नफ्सों पर है, सामान जिंदगी का दुनिया की फिर हमारी तरफ लौटना है तुम्हारा, फिर हम बताएंगे तुमको साथ उसके जो थे तुम अमल करते, बेशक मिसाल जिंदगी की दुनिया की पानी की तरह है, उतारा हमने उसको आसमान से फिर मिल गई साथ उसके नबातात जमीन की, उसमें से जो वो खाते हैं लोग जानवर, यहाँ तक कि जब पकड़ती है जमीन अपनी जीनत और खूबसूरत हो जाती है उसके रहने वाले, बेशक वो कादिर है उस पर आ जाता है उसके पास हुक्म हमारा रात को या दिन को तो बना देते हैं हम उसको, कटी हुई गोया के नहीं आबाद हुई थी कल, इसी तरह हम खोल खोल कर बयान कर रहे हैं आयात उस कौम के लिए जो गौर फिक्र करते हैं। यानी अल्लाह ताला यहाँ पर कह रहे हैं दुनिया की जिंदगी एक ऐसी है, खूब बारिश हुई, हरियाली हुई, ग्रीनरी हुई, अब उसी तरह इंसान क्या होता है पैदा होता है बड़ा होता है उसके बाद एक खवी खुवत वाला माल खूब कमाता है और बहुत स्ट्रांग बन जाता है, फिर उसके बाद क्या होता है ऐसा जैसा फिर कुछ ऐसी चीज आती है कि वो फसल बिल्कुल खत्म हो जाती है तो फिर उसके बाद बुढ़ापा आता है और मौत आता है और इंसान खत्म हो जाता है। तो अल्लाह ताला तुमको इस एग्जांपल से समझा रहे हैं कि अगर आज तुम्हारे पास स्ट्रेंथ है माल है पावर है तो दिस इज नॉट परमानेंट दिस इज ओनली टेम्पररी, और अल्लाह ताला दावत दे रहा है घर की तरफ सलामती की यानी जन्नत की तरफ और हिदायत देता है जिसको चाहता है तरफ रास्ते सीधे की उन लोगों के लिए जिन्होंने अच्छा किया अच्छाई है और ज्यादा है यानी योर रिवॉर्ड विल बी मल्टीप्लाइड और नहीं छाएगी उनके चेहरों पर स्याह और ना जिल्लत, यही लोग जन्नत वाले हैं यानी आखिरत में नेक लोगों के बारे में बताया जा रहा है जन्नत वाले वो उसमें हमेशा रहने वाले हैं और वो लोग जिन्होंने कमाई बुराई बदला बुराई का उसके मानिंद है। और यानी अब अल्लाह ताला यहाँ पे कह रहे हैं नेकी का रिवॉर्ड मल्टीप्लाइड होगा बुराई का रिवॉर्ड एज इट इज वन का जो है वन बुराई का वन ही बदला होगा और छाएगी उन पर जिल्लत नहीं उनके लिए अल्लाह से कोई बचाने वाला गोया के ढांप लिया गया उनके चेहरों को एक टुकड़े से रात के अंधेरे यानी काले चेहरे होंगे यही लोग आग वाले हैं वो उसमें हमेशा रहने वाले हैं। और जिस दिन हम इकट्ठा करेंगे उनको सबके सबको फिर हम कहेंगे उन लोगों के लिए जिन्होंने शिर्क किया अपनी जगह तुम और तुम्हारे शरीक तो फूट डाल देंगे हम उनके दरमियान और कहेंगे उनके शरीक ना थे तुम हमारी इबादत करते हैं उनके शरीक कहेंगे तुम तो हमारी इबादत नहीं करते और वो लोग आपस में जो है इत्तफाक रखने वाले नहीं होंगे। तो काफी है अल्लाह ताला गवाह हमारे दरमियान और तुम्हारे दरमियान यानी अल्लाह ताला की शान देखिए अल्लाह ताला विटनेस भी है और गवाह भी है तो अल्लाह ताला खुद गवाही देंगे गलत करने वाले और शिर्क करने वालों के खिलाफ।
तो हर वक्त हर काम करते वक्त हमको ये याद रखना है कि वो अल्लाह सुबहान तआला इज़ वॉचिंग अस, ही इज़ वॉचफुल। तो वो कहेंगे बेशक थे तुम तुम्हारी इबादत से अलबत्ता गाफिल, यानी वो कहेंगे कि तुम यानी तुम इबादत करते तो काफ़ी है अल्लाह ताला गवाह हमारे दरमियान और तुम्हारे दरमियान, बेशक थे तुम तुम्हारी इबादत से अलबत्ता गाफिल। उसी जगह आजमाएगा हर शख्स जो है उसने पहले किया और वो लौटाए जाएंगे तरफ अल्लाह ताला के, अल्लाह ताला मौला है उनका सच्चा, और गुम हो जाएंगे उनसे जो थे वो गढ़ते। यानी दुनिया में जो अल्लाह को छोड़कर इंसान जो गढ़ता है, जो फैक्ट्स को छोड़कर अपनी जो है मनगढ़ंत चीज़ों के पीछे भागता है, एवरीथिंग विल बी लॉस्ट, बिकॉज एवरीथिंग इज जस्ट इट्स नॉट फैक्ट, इट्स जो है सारी थियोरीज है, सारी मनगढ़ंत बातें हैं, तो सब गुम हो जाएंगे। द ओनली थिंग विल विच विल रिमेन ऑन द डे ऑफ जजमेंट इज अल्लाह सुबहान तआला हक, क्योंकि यही सच है। वी हैव टू एक्सेप्ट दैट एंड वी कैन रीच टू दैट सच बाय लुकिंग अराउंड अस, बाय लुकिंग एट आवरसेल्व्स एंड बाय कनेक्टिंग टू आवर अल्लाह सुबहान तआला। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك। अगर आपको हमारे लेक्चर्स पसंद आ रहे हैं तो YouTube पर लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। या आशिकुल मुस्तफा अबशर बिनैल मुना, या आशिकुल मुस्तफा अबशर बिनैल मुना, कद रकका सुसफा सफा असफा, وطاب وفد الحنا قد راق كأس الصفا، وطاب وفد الحنا.